अक्सर जो सबसे बड़ी मिस्टेक जो हम करते हैं, हमारे पेरेंट्स करते हैं, वो ये करते हैं कि जब बच्चा बीमार है, जब उसको खांसी है, तब डॉक्टर के पास ले गए, दवा दे दिया, डॉक्टर साहब ने नेबुलाइज़र, इनहेलर जो भी उसके लिए सही इलाज है वो शुरू कर दिया। जब बच्चा ठीक हो जाता है तो हम दवा भूल जाते हैं। यहाँ सबसे बड़ी मिस्टेक है, यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हमें ये समझना है कि एलर्जी जो है वो 2 दिन, 4 दिन, 6 दिन की बीमारी नहीं है, ये हमारे शरीर की टेंडेंसी है, हमारे शरीर की तासीर है। तो जब लक्षण उभरे हैं तो उन उभरे हुए लक्षणों को दबाना हमारा इम्पोर्टेंट काम है, लेकिन उसके बाद भी दवाइयाँ दी जाती हैं कि लक्षण आगे ना उभरें, लक्षणों को कंट्रोल रखा जाए। तो वो समय सबसे इंपॉर्टेंट होता है जिस समय के ऊपर बच्चा हमें दिखने में ठीक दिखता है लेकिन हम दवाइयाँ बंद कर देते हैं, तो वो नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर की सलाह के हिसाब से दवाइयाँ देनी चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।